Hello everyone, good evening. Hello, hello. Anyone here live with me? I am here already. Who all with me? Anyone with me here? चलिए चलिए हाजिर हो जाइए. मयूरी की क्लास शुरू हो चुकी है. Come on, people. Anyone who would like to say hi, hello, all right. So now you've started joining in. Nice, nice, nice. Anyone who would like to talk to me till then? How was your day? How is your day going? How's your week going ahead? What's happening in your city? Please tell me. At least in Mumbai and round now, it's started getting really hot, if I talk about weather. So because of change of weather, as it is, lots of people face a lot of infections. Sameer Aher. Hello, Sameer. Sameer, you're new to my class. First time, isn't it? I haven't seen you earlier. Mi adhi tumhala pahilela nahi hai. Where are you from? Oh, who was so generous to click on that heart thrice? कौन है वो जिसने तीन बार हार्ट पे क्लिक करके एक बहुत बड़ा काम किया? Who is that? कैसे कैसे होता है थ्री टाइम्स सिर्फ क्लिक करना? You have to click on the hearts 100 times. You are from Pune. Nice, Sameer. Nice to know about you. Were you the one who clicked on the hearts? Please tell me. You are new. So if you are new, I charge 100 likes as fees. Let me tell you. That's my fee. All right. Now I see someone clicking on those hearts. No one else wants to talk to me. No one wants to say hello or whatever. All right then. Pune is actually never hot. Pune has a very, very nice climate. Nice weather every time. Okay, so yes, Mallikarjun, namaste, hello. Let's now talk about what I'm doing here and who I am. Let me introduce myself since Sameer is new and I'm sure there'll be lots of others who are new and who have not really commented or not spoken to me. So let me introduce myself. Hello everyone, I am Mayuri. I'm your Gokhi coach and this class is a health bulletin, health news with me. Mayuri is what it's called. So every day at 4:30, Monday to Friday, I am with you to talk to you about duniya bhar mein, health ki duniya mein kya ho raha hai, health ke, fitness ke, डाइट की दुनिया में क्या नया आपको जानना जरूरी है, उन सारी चीजों के बारे में हम यहां पर चर्चा करते हैं एंड दैट्स व्हाट वी जनरली डिस्कस ओवर हियर. रितेश पाटिल, यू आर वेरी लेट टुडे, वेयर हैव यू बीन? मल्लिकार्जुन, हाउ आर यू डूइंग? समीर, वेयर आर यू लोकेटेड? आई एम इन मुंबई. आई हैव ऑलवेज बीन अ मुंबईकर, बट यू नीड नॉट कॉल मी मैम, यू कैन जस्ट कॉल मी मयूरी. या हाउ मच प्रोटीन शुड आई ईट टू गेन वेट? बिलाल सैयद. So Bilal, if you are a male, I mean, of course you are a male, but I have always mentioned in my classes that for a male, the average protein intake every day should be about 40 to 50 grams. And for females, it is, sorry, 50 to 55 grams. And for females, it is about, sorry, one second. For females, it is 40 grams. All right, so now let's talk about coronavirus, which is rocking the world. Death toll with this very, very difficult disease has now reached up to 2,663 in China. Kuwait has confirmed its first coronavirus case. You all know that Iran has now many infected cases. Iran deaths have now reached 16 and new coronavirus has affected Iran really fast, and 95 cases have been discovered over here. While Trump
was asked about coronavirus and its effect in the US when he was in India with the reporters here. He said that coronavirus is very much under control in Trump and we in US, and we will be we and our health officials are capable of controlling it is in US is what he claimed. China is using WeChat, Twitter to track people sharing COVID-19 info. So to track people, because people are mostly at home, they are not really stepping out. So now social media is used to understand and track people on the COVID-19, that is coronavirus information. Croatia has now confirmed its first case of coronavirus infection, and Italy coronavirus has now spread to Tuscany and Sicily. No, Samir, no vaccine has been invented yet. No vaccine, absolutely no vaccine. In fact, Bilal, I can also tell you that you can you need to gain weight, is it? Or you want to gain weight? So to gain weight, you can also add some fats in your diet. So add some butter, not necessarily dairy, but you can add some peanut butter as well, which will give you protein and which will give you fats both. Yeah. Well, now, so India has now, what's happening in India about coronavirus? India is likely to send a military transport aircraft to the coronavirus hit Wuhan on February 26th, that's today, to deliver relief material and bring back more Indians following a clearance from China, Union Health Ministry officials have said on Monday. As informed by the Ministry of External Affairs, departure of the Air Force flight to Wuhan is being planned today, and the evacuees will arrive on Feb 27th, that tomorrow, and then a proper screening will be done so that we and our government, our health officials ensure that the coronavirus doesn't reach or enter India through the ones which are the patients or the people who are evacuated from the Chinese country. The ministry said in this statement. Thank you, Bilal. Yeah, so what you can do is, Bilal, that you can have banana, doodh mein dalke. Again, doodh is not necessarily dairy wala doodh. You can have almond milk. Almond milk will also have protein. Or usme ya phir soya milk, usme bhi protein aapko milega. So isme aap बनाना मिक्स कर लीजिए और उसमें थोड़ा सा शहद डाल लीजिए. दैट विल हेल्प यू गेन अ लॉट ऑफ वेट. माय प्लेजर बिलाल. समीर, यू आर रियली कंफ्यूज बिटवीन सिम्टम्स ऑफ कोरोना वायरस, स्वाइन फ्लू एंड डेंगू. सो बेसिकली ऑल ऑफ दीज इन्फेक्शंस हैव सिमिलर. I have always said in my class, since you are new to my class, you may not be aware, but I have always said that almost all the infections have similar kind of symptoms. So it starts with your respiratory problems, it starts with your respiratory tract issues, gale mein kharash hogi, sardi hogi, khasi hogi, cough hoga, chheenk aayegi, sneezing, all of these problems are very similar. Lekin extreme cases mein diarrhea tak ho sakta hai in case of coronavirus. So isliye coronavirus ka pata लगाना इन द इनिशियल स्टेजेस वेरी वेरी डिफिकल्ट. भारत में अब तक यू नो ये अच्छी बात है कि अब तक ये बहुत ज्यादा नहीं फैला हुआ है, लेकिन जिन कंट्रीज में ये पाया भी जा रहा है वहां पर कॉमन कोल्ड और कॉमन इन्फेक्शंस में और इसमें जो डिफरेंसेस हैं वो पता करने में इसलिए बहुत ज्यादा टाइम लग रहा है, बिकॉज द सिम्टम्स आर वेरी वेरी सिमिलर. इनफैक्ट एक नया जो चैलेंज अब उभर कर आया है वो ये भी है कि एसिम्टोमेटिक यानी बिना किसी सिम्टम्स के भी एक महिला पाई गई है जो कि जिन्होंने 5 अलग अलग लोगों को इन्फेक्ट कर दिया. तो उनमें कोई सिम्टम्स नहीं थे लेकिन उन्होंने दूसरे लोगों को जरूर इन्फेक्ट कर दिया. सो दिस इज अनदर चैलेंज दैट इज बीइंग पोस्ड एंड इसमें और ज्यादा तकलीफ होने की संभावना है ना. एंड उसके अलावा एक और जो दिक्कत है कोरोना वायरस के सिम्टम्स में वो ये है कि इसमें सिम्टम्स दिखने में 2 दिन भी लग सकते हैं और 2 हफ्ते भी लग सकते हैं. 14 दिन के बाद भी सिम्टम्स दिखाई दे सकते हैं इन्फेक्ट होने के बाद. एंड डेंगू और स्वाइन फ्लू में भी ऑलमोस्ट आपको सिमिलर बुखार आ जाता है, सर्दी खांसी हो जाती है. तो ऑलमोस्ट ये सिमिलर ही सिम्टम्स हैं. अजित कुमार, हेलो श्री पवन, हाय, गुड इवनिंग श्री पवन.
You have been coming in very late these days. What are you up to? So, इनफैक्ट आई वुड लाइक टू रीड आउट, आज मुंबई मिरर में एक अच्छी खबर आई है अबाउट, पुणे में भी एक एक इंसान है जो अंडर वॉच रखा गया है. स्टेट हेल्थ डिपार्टमेंट सेज दैट 52,229 ट्रेवलर्स ऑन 425 फ्लाइट्स हैव बीन स्क्रीन्ड एट द मुंबई एयरपोर्ट. आउट ऑफ 87 पीपल हु हैव बीन एडमिटेड टू वेरियस आइसोलेशन फैसिलिटीज अक्रॉस महाराष्ट्र आफ्टर दे शोड सिम्टम्स ऑफ द कोरोना वायरस इन्फेक्शन, वन पर्सन इज स्टिल अंडर ऑब्जर्वेशन एट पुणेज नायडू हॉस्पिटल. अंटिल नाउ 52,000 से ज्यादा ट्रैवलर्स को स्क्रीन किया गया है मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे. तो सबसे ज्यादा स्क्रीनिंग अगर कहीं हो रही है तो वो मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर और दिल्ली के इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे हो रही है, बिकॉज यहां पर सबसे ज्यादा इंटरनेशनल ट्रैवलर्स आते हैं एंड उनके ही जरिए ये वायरस भारत में आने की संभावना ज्यादा है. इसीलिए यहां पर सबसे पहले स्क्रीनिंग करके लोगों को इलाज के लिए भेजा जाता है. तो पुणे में ये पेशेंट जो है उन्हें अभी तक छुट्टी नहीं दी गई है. एंड द इन्फेक्शन वॉज फर्स्ट रिपोर्टेड इन द चाइनीज सिटी, ये हम सबको पता है. नो पॉजिटिव केस ऑफ इन्फेक्शन हैज येट बिन डिस्कवर्ड इन महाराष्ट्र. हेल्थ मिनिस्टर राजेश चोपे सेड दैट प्रोवाइडेड नो मैन पावर फॉर स्क्रीनिंग फॉर ट्रेवलर्स अराइविंग एट मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट फ्रॉम 9 कंट्रीज वेर COVID-19 केसेज हैव बिन रिपोर्टेड. द हेल्थ डिपार्टमेंट एंड द बीएमसी हैव मेड अवेलेबल एडिशनल पर्सनल टू टैकल द प्रॉब्लम एंड टू हैव इनफ ऑफ स्क्रीनिंग फैसिलिटीज एट द एयरपोर्ट. तो जो भी फ्लाइट्स चाइना, थाईलैंड, सिंगापुर, साउथ कोरिया, जापान इन देशों से आ रही हैं या अब तो यूरोप भी इसमें जुड़ गया है, तो उनमें बहुत ज्यादा कड़ी स्क्रीनिंग के बाद ही जो पैसेंजर्स हैं उनको देश में आने दिया जा रहा है. द स्क्रीनिंग एट द एयरपोर्ट हैज स्टार्टेड ऑन 18 जनवरी एंड इट्स बिन मोर देन अ फोर्टनाइट आफ्टर द आउटब्रेक इन चाइना. तो अभी बेसिकली एक आदमी को स्क्रीनिंग में रखा गया है. और इसके बाद एक और जो चीज उत्तर प्रदेश से निकल कर आ रही है वो ये है, इट्स बेसिकली प्रिकॉशन. वन सेकेंड, ये एक खबर क्यों मुझसे बार बार डिलीट होते जा रही है. वन सेकेंड, सॉरी. सो ये बेसिकली इसी में मुंबई मिरर में ही एक फैक्ट्स आर इम्पोर्टेंट बिवेयर ऑफ व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी, इसमें लिखा गया है कि उत्तर प्रदेश अथॉरिटीज रिफ्यूट कोरोना वायरस केस रूमर. तो जब इस तरीके की बीमारियां फैलती हैं तो बीमारी से ज्यादा, मैंने पिछले हफ्ते एक खबर सुनाई थी आपको कि बीमारी से ज्यादा और उसके सिम्टम्स से ज्यादा रूमर्स फैलते हैं. तो बहुत सारे आपको वायरल वीडियोस देखने को मिलेंगे जिसमें ये तक कहा गया था कि चाइना में लोगों को मारा जा रहा है, लोगों को बेदखल किया जा रहा है घरों से बिकॉज दे हैव इन्फेक्टेड. तो वो सारी खबरें गलत थी. और एक और जो उत्तर प्रदेश से खबर आ रही है वो ये है कि उत्तर प्रदेश अथॉरिटीज रिफ्यूट कोरोना वायरस केस रूमर. तो ऑफिशियल्स ने कहा है कि ऐसा कोई कोरोना वायरस का केस उत्तर प्रदेश में नहीं दाखिल हुआ है. लेकिन एक पोस्ट है सोशल मीडिया पे जो बहुत ज्यादा वायरल हुई है जिसमें कहा गया है कि अ मैन इन्फेक्टेड विद नोवल कोरोना वायरस हैज बीन एडमिटेड टू अ हॉस्पिटल इन उत्तर प्रदेश गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट. तो गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में कोरोना वायरस का शिकार एक पेशेंट दाखिल हुआ है. इट वॉज फाउंड ड्यूरिंग द ट्रीटमेंट दैट द वायरस एंटर्ड हिज बॉडी आफ्टर ईटिंग चिकन. ये कहा जा रहा है इस पोस्ट में कि चिकन खाने की वजह से ये इन्फेक्शन हुआ है. और इसीलिए किसी ने लिखा है कि हम आपसे हाथ जोड़कर विनती करते हैं कि किसी भी तरीके का मीट ना खाया जाए इस दौरान, और उसके साथ साथ हाइजीन और क्लीनलीनेस का आप ख्याल रखें. वेर एज नाउ डॉक्टर श्रीकांत तिवारी द चीफ मेडिकल ऑफिसर ऑफ गोरखपुर हैज टोल्ड AFP विच इज अ न्यूज एजेंसी कि ऐसा कोई भी पेशेंट आया नहीं है और ऐसी कोई भी हिदायत नहीं दी गई है. सो ये सारे व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के जो दिमाग है उसके नतीजे हैं कि इस तरीके की खबरें फैल रही हैं. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द बिजनेस साइड ऑफ कोरोना वायरस. तो कोरोना वायरस का इम्पैक्ट अब अमेजोन जैसी कंपनीज पर भी आने लगा है. मैंने आपको पहले भी बताया था कि अब चाइना जो कि पूरी दुनिया भर का प्रोडक्शन हाउस है वहां पर क्या होगा, हमें भी कई सारी चीजों की अब
जो कमी है वो देखने को मिलने वाली है. एंड इसमें आज टाइम्स ऑफ इंडिया में भी एक खबर आई है, दैट इज ऑल्सो समथिंग विच इज रियली वरिंग. अमेजोन की खबर मैं आपको बताती हूँ. अमेजोन तो ऐसा है कि कंज्यूमर वाली चीजें हैं वो हम फिर भी आज नहीं खरीदते हैं तो किसी और दिन खरीद सकते हैं, लेकिन मेडिकल डिवाइसेस जो है ना, वो मेडिकल डिवाइसेस मार्केट बिगिंस टू फील द हीट. With China in the grip of coronavirus, it isn't just critical drugs, but even commonly used medical devices like digital infrared thermometers, nebulizers, BP monitors, and glucometers that could be out of stock. Manufacturers are running out of vital raw materials, and their assembly lines could face closure from March or April. So ye basically ab. चाइना में जो प्रोडक्शन चल रहा है वो प्रोडक्शन स्लो डाउन हो गया है, और इसकी वजह से ये सारी जो मुश्किलें हैं वो हर सेक्टर में महसूस की जाने वाली है. हमने कल भी बताया था कि किस तरीके से यूएस मार्केट्स अब गिरने लगे हैं बिकॉज ऑफ द वायरस. एंड उसके साथ साथ सो वायरस स्क्वीजेस मेडिकल डिवाइसेस आउट ऑफ मार्केट, ये इसकी खबर है. चाइना सप्लाई वूज अफेक्ट स्टॉक्स ऑफ बीपी मॉनिटर्स, ग्लूकोमीटर्स एंड थर्मोमीटर्स, इवन एग्जामिनेशन ग्लव्स जो हैं, हॉट वाटर बॉटल्स, हॉस्पिटल में लगने वाली सारी चीजें, ये सारी चाइना से बनकर आ रही थी. और अब मेजॉरिटी ऑफ द डिमांड फॉर इन्फ्रारेड थर्मोमीटर्स इज फ्रॉम चाइना इटसेल्फ, विच इज फेसिंग द वर्स्ट एवर आउटब्रेक with the cases rising. There have been hundreds of inquiries partially for infrared and digital thermometers for neighboring countries too like South Korea. तो क्या हो रहा है, जितना भी production दुनिया भर में हो रहा है वो maximum इन देशों में जा रहा है, और इस वजह से जो भी production हो चुका है उसका share हमारे देश में priority उन देशों में है जहां पर ये सबसे ज्यादा affect हो चुका है. So that's what is happening in the rest of the countries. Now Amazon को क्या तकलीफ हो रही है, let's see that. ये खबर आई है इकोनॉमिक टाइम्स में, सिएटल से खबर है. वेर वॉट इफ एवरीथिंग स्टोर कुडंट सेल एवरीथिंग बिकॉज ऑफ डिसरप्शन फ्रॉम द कोरोना वायरस. दैट्स द सिचुएशन दैट अमेजॉन, विच टिपिकली स्टॉक्स मोर देन 100 मिलियन आइटम्स फ्रॉम टॉयलेट पेपर टू योगा पैंट्स, इज वर्किंग टू अवॉइड एज द डेडली आउटब्रेक कंटिन्यूज टू शट डाउन एंड स्लो फैक्ट्रीज इन चाइना दैट प्रोड्यूस द वर्ल्ड्स गुड्स. तो बेसिकली प्रोडक्शन नहीं होगा तो सप्लाई नहीं होगा तो अमेजोन का सेल नीचे चला जाएगा, और सेल नीचे चला जाएगा तो ऑब्वियसली अमेजोन जैसी कंपनियां बहुत ज्यादा अफेक्ट हो जाएंगी. एंड इनफैक्ट अगर मैं कोई चीज अमेजोन से मंगवाती हूं तो यू नो आई एम अ रेगुलर बायर, लेकिन मुझे अगर वो चीज टाइम पे नहीं मिलती है तो सॉरी देयर वाज सम नेटवर्क इश्यू. आई थिंक आई एम लाइव नाउ, इजंट इट? सो या सो अब बड़ी ऑर्डर्स दी जा रही हैं अकॉर्डिंग टू द कंपनी ईमेल्स एंड कंसल्टेंट्स हु वर्क फॉर मेजर ब्रांड्स. सम ऑफ द सप्लायर्स हैव कट बैक ऑन एडवर्टाइजिंग एंड प्रमोशंस ऑन द साइट सो दैट दे डू नॉट रन आउट ऑन प्रोडक्ट्स टू क्विकली. तो जो प्रोडक्ट्स को जल्दी निकालने के लिए डिस्काउंट्स दिए जा रहे थे, हैवी डिस्काउंट्स और हैवी प्रमोशंस हो रहे थे, वो अब कम हो गया है क्योंकि वो नहीं चाहते हैं कि वो जो स्टॉक बना के रखे हुए हैं ऑन द वेबसाइट वो स्टॉक कम हो जाए. अमेजॉन ऑल्सो सेंट एन अर्जेंट ईमेल टू ब्रांड्स ऑन वेडनेसडे अबाउट प्राइम डे इट्स मेगा मिड समर सेल, इंडिकेटिंग दैट इट हैज बिगन वरिंग अबाउट द इन्वेंट्री फॉर द इवेंट. एंड द कंपनी हैज कॉन्टेक्टेड सम ऑफ इट्स थर्ड पार्टी मर्चेंट्स हुज डॉग लीशेस, क्रेयॉन्स एंड अदर प्रोडक्ट्स account for about 60% of its sales to figure out how the flow might be impeded. Hello, read one of the recent email from Amazon to a seller which the New York Times reviewed. We have identified that part of your supply chain process might be China dependent, and in light of the coronavirus outbreak affecting manufacturing and logistics in China, we are reaching out to you to understand its impact on your business operations. The log bhi ye samajhne lage hain aur logo ko bhi इसके बारे में अब चिंता सताने लगी है. विथ इट्स रिलायंस ऑन चाइनीज मैन्युफैक्चरिंग अमेजॉन इज टर्निंग इनटू अ केस स्टडी ऑफ हाउ अ जायंट रिटेलर ग्रैपल्स विद अ फॉलआउट फ्रॉम द कोरोना वायरस एंड व्हाट मे लाई अहेड फॉर अदर स्टोर्स. Already dozens of companies have indicated that the virus will take toll on them, with Apple cutting its sales expectations this week and airlines cancelling flights to China.
तो मैंने कहा ना, अलग अलग सेक्टर्स में इसके अलग अलग असर देखने को मिल सकते हैं, एंड उसके साथ साथ हर एक सेक्टर अब इसके लिए, इसकी वजह से अफेक्ट होने वाला है। और ये बस अब हम शॉर्ट रन में देख रहे हैं, दिसंबर में आउटब्रेक हुआ था, अब सिर्फ फरवरी चल रहा है। इसका जो असर है वो साल भर से ज्यादा भी हो सकता है, एंड दिस माइट लीड टू अ स्लो डाउन इन द इंटायर वर्ल्ड। और इसीलिए शेयर मार्केट्स क्रैश हो रहे हैं, इसीलिए अब देख रहे हैं कि सोने चांदी के जो भाव है उसमें इजाफा हुआ है। अजित पाटिल नमस्ते, कैसे आहत तुम्हें। नाउ लेट्स टॉक अबाउट सम इंडियन सिटीज जिनके पोल्यूशन को लेकर हमेशा हम बात करते हैं लेकिन कर कुछ नहीं पाते हैं। अब एक और ऐसा सर्वे आया है जिसमें फिर से वही बात की जा रही है अबाउट सो रादर देन रीडिंग इट आउट फ्रॉम द वेबसाइट आई थॉट लेट मी रीड इट आउट फ्रॉम द न्यूज़पेपर। अभी मैंने देखा था, हाँ यस, सो 21 इंडियन सिटीज आर अमंग वर्ल्ड्स 30 मोस्ट पोल्यूटेड सिटीज। तो दुनिया की जो 30 सबसे पोल्यूटेड सिटीज हैं, हमने उनमें से 21 सीट्स पहले ले ली हैं, तो सिर्फ 9 सीट्स हमने दुनिया के लिए छोड़ी हैं ताकि बाकी देशों को भी कुछ कुछ हिस्सा मिले, लेकिन 21 सीट्स हमारे देश के शहरों ने ऑलरेडी ले ली हैं। जस्ट इमेजिन द काइंड ऑफ पोल्यूशन दैट वी लिव इन, देन द क्वालिटी ऑफ एयर, द क्वालिटी ऑफ लाइफ दैट वी लिव। तो इसके लिए हमें किसी सरकार का सहारा नहीं लेना है, हम अपने लिए अपने तौर पर अपने आसपास क्या चीजें कर सकते हैं वो हमें अपने तौर पर करना है। डेफिनेटली इसमें सरकारें भी बहुत ज्यादा सहयोग कर सकती हैं या उन्हें पहल करनी चाहिए, लेकिन जब हम लाउड स्पीकर चलाते हैं, जब हम अपने घर पे डीजे बजाते हैं, या जब हम शादी के दौरान बड़े बड़े पटाखे चलाते हैं और बहुत जोर का म्यूजिक चलाते हैं, तब भी हमें ये याद करना चाहिए कि हम एयर पोल्यूशन और साउंड पोल्यूशन, नॉइज पोल्यूशन भी उतना ही ज्यादा बढ़ा रहे हैं। जब हम बहुत ज्यादा पानी वेस्ट करते हैं तब भी हमको ये याद रखना चाहिए, और जब हम बहुत ज्यादा अननेसेसरी बर्तन इस्तेमाल करते हैं उनको वॉश करने में हम वाटर पोल्यूशन भी उतना ही ज्यादा करने वाले हैं, क्योंकि उनको अगर हम वॉश करेंगे तो उसमें डिटर्जेंट जाएगा, उसमें डिटर्जेंट जब जाएगा तो वो सारा का सारा समंदर में जाने वाला है। सो दिस ऑल ऑफ दीज थिंग्स एड टू द पोल्यूशन अराउंड यू। और इसीलिए व्हेनेवर वी यूज एन एक्स्ट्रा स्पून ऑल्सो, हमें जरूर ये याद करना चाहिए कि हम इससे पोल्यूशन कहां तक फैला रहे हैं। सो लेट्स टॉक अबाउट द एयर क्वालिटी राइट नाउ। दिल्ली इज द वर्ल्ड्स मोस्ट पोल्यूटेड कैपिटल सिटी, सेज वर्ल्ड एयर क्वालिटी इंडेक्स रिपोर्ट बाय IQ एयर विजुअल। सो दिस इज जस्ट अबाउट द एयर क्वालिटी। दिल्ली टॉप्स द लिस्ट ऑफ मोस्ट पोल्यूटेड कैपिटल सिटीज इन द वर्ल्ड अकॉर्डिंग टू द न्यू AQI रिपोर्ट, विच ऑल्सो रिवील्स द 21 ऑफ द वर्ल्ड 30 मोस्ट पोल्यूटेड सिटीज आर इन इंडिया। वॉट अ प्राइड, इजंट इट। अकॉर्डिंग टू द वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2019 कंपाइल्ड बाय IQ एयर विजुअल, गाजियाबाद इज द मोस्ट पोल्यूटेड सिटी इन द वर्ल्ड, फॉलोड बाय होटान इन चाइना, गुजरानवाला एंड फैसलाबाद इन पाकिस्तान। दिल्ली इज इन द 5th प्लेस। बट कैपिटल सिटीज, दुनिया की कैपिटल सिटीज की हम बात करें, देश के कैपिटल सिटीज की बात करें, तो उसमें दिल्ली सबसे पहले है। ये बाकी के जो शहर हैं, बाकी के पहले 4 शहर हैं, दे आर नॉट द कैपिटल्स ऑफ एनी कंट्री। The 21 Indian cities which are in the world's 30 most polluted cities in order of the ranking are Ghaziabad, Delhi, Noida, Gurgaon, Greater Noida, Bandwari, Lucknow, Bulandshahr, Muzaffarnagar, Baghpat, Jind, Faridabad, Korot, Bhiwadi, Patna, Palwal, Muzaffarpur, Hisar, Kutail, Jodhpur and Muradabad. So basically north इंडियन जो स्टेट्स में उत्तर प्रदेश और NCR, दिल्ली NCR, उसके अलावा थोड़ा बहुत हरियाणा और बिहार और जोधपुर इज इन राजस्थान। तो ये पूरा बेल्ट जो है ना नॉर्थ का, वहां पर सबसे ज्यादा पोल्यूशन है। द रिपोर्ट हाउएवर ऑल्सो मेंशन्स दैट इंडियन सिटीज हैव शोन इम्प्रूवमेंट फ्रॉम लास्ट ईयर, सो दिस इज अ गुड न्यूज, अ रे ऑफ होप। According to the country-wise data, India ranked 5th in the world's most polluted countries, with Bangladesh on the top of the list, followed by Pakistan, Mongolia, and Afghanistan. While cities in India, on an average, exceed the WHO target for annual PM2.5 exposure by 500%, national air pollution by 20% from 2018 to 2019, with 98% of the cities experiencing improvement. So, ek halka improvement zarur hai.
PM2.5 includes, तो PM2.5 सबसे ज्यादा खतरनाक है, जिसकी वजह से लंग कैंसर तक होने का डर होता है। तो इसमें पोल्यूटेंट्स मैंने कल भी आपको पढ़कर सुनाए थे, इसमें क्या है, इसमें कार्बन आता है जो ब्लैक कार्बन है, उसके अलावा सल्फेट, नाइट्रेट्स, ये सारी चीजें इसमें आती है, सल्फर है। और उसके भी अलावा एक्सपोजर टू सच पार्टिकल हैव बीन लिंक्ड टू लंग एंड हार्ट डिसऑर्डर्स एंड कैन इम्पेयर कॉग्निटिव एंड इम्यून फंक्शंस। सो इसकी वजह से मैंने पिछली बार एक रिपोर्ट भी पढ़ाई थी आपको कि लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी लोगों की बहुत ज्यादा कम होती जा रही है। कल मैंने आपको बताया था कि मुंबई में बांद्रा में नेशनल कॉलेज है, उसके सामने एक व्हाइट कलर का लंग का सो बेसिकली एक व्हाइट कलर का एक पुतला बनाया गया और उसमें लंग बस व्हाइट कलर के रखे गए और एक हफ्ते के अंदर वो पूरी तरीके से जो लंग पार्ट है वो पूरी तरीके से काला हो गया था। इतना ज्यादा कार्बन फैल रहा है और इतना ज्यादा हमारे लिए भी ये जो कार्बन एमिशन्स हैं वो बहुत ज्यादा खतरनाक है। ओके, फ्रैंक हैम्स ऑफ आईक्यू एयर CEO said, while the coronavirus is dominating headlines, a silent killer is contributing to 7 million or more deaths in a year. 70 lakh log duniya bhar mein mare jate hain pollution ki wajah se. And that's the air pollution. The gap in the air quality data in large parts of the world poses a serious problem and what is not measured cannot be imagined. He said that areas that lack information often तो ये इन्फॉर्मेशन इसके बारे में नहीं मिल पाती है। हम चलता है एटीट्यूड वाले में जीने वाले लोग हैं ना, तो इसकी वजह से क्या होता है कि जहां पर लोगों को नहीं पता है कि पोल्यूशन के रिस्क क्या है वहां पर ये खतरा और ज्यादा है और इसीलिए वहां पर अवेयरनेस होना बहुत ज्यादा जरूरी है, लोगों को बताना बहुत ज्यादा जरूरी है कि पोल्यूशन में ना रहने के क्या क्या फायदे हैं और पोल्यूशन होने की वजह से क्या क्या नुकसान हो सकते हैं और इसमें सरकारी एजेंसियों का बहुत ज्यादा होना और उनके सहयोग की बहुत ज्यादा जरूरत है। टुडे इज द फुल ऑफ न्यूज़पेपर न्यूज, यस एब्सोल्युटली, आई थॉट लेट मी चेंज द स्टाइल टुडे, यू नो, बिकॉज इसमें से पढ़ने से बेहतर है, इट्स ऑलवेज बेटर टू रीड फ्रॉम द न्यूज पेपर्स, इजंट इट। मैं इसमें से पढ़ती हूं तो बहुत ज्यादा आप लोग भी बोर हो जाते होंगे। नाउ लेट मी एंड दिस बुलेटिन। संतोष मिश्रा, हेलो संतोष, हाउ आर यू डूइंग, वेयर आर यू फ्रॉम संतोष, न्यू टू माय क्लास? All those members who are new to my class, I would also like to urge you to, along with the hearts, hearts पे आप क्लिक कर ही सकते हैं, देर इज नो लिमिट टू दैट और बैन नहीं लगता है, पांच मिनट बाद आप वो समय सीमा खत्म नहीं होती है, you can go on clicking on those hearts, लेकिन along with that there is a green color icon, can you see that green color icon on your screen next to the hearts, in fact before the hearts, you just have to click on that once so that Whenever I am online, you would be notified. Now, एक funny news मैं आपको बताने वाली हूँ जो कि बहुत ज्यादा जिसपे खून खोलना चाहिए और हमें गुस्सा आना चाहिए, लेकिन funny इसलिए है क्योंकि यही तरीका है इस देश में, शायद ये देश इसी तरीके से चलता है जब हम कहते हैं कि हमारे पास सरकारी सुविधाएं नहीं है या सुविधाएं कम है या फिर सुविधाओं का गैर इस्तेमाल होता है, तो वो किस तरीके से होता है इसके बारे में आज मुंबई मिरर में एक बहुत अच्छी खबर छपी है। एंड So, why use Ola or why use Uber or why use any other private vehicle when I have an ambulance? Who is saying this? St. George, एक hospital है, government hospital है, one of the oldest hospitals in the city, Mumbai. तो यहां पर इनकी चार ambulances हैं जिनमें से एक ambulance में बहुत ज्यादा हैवी इक्विपमेंट है कार्डियक अरेस्ट के, ताकि जो पेशेंट है उनको एम्बुलेंस में ही इलाज शुरू हो जाए, ऐसा नहीं हो कि ट्रैफिक में गाड़ी फंसी हुई है या बहुत दूर से अगर पेशेंट को लेकर आना है तो हॉस्पिटल तक पहुंचते पहुंचते इंसान दम तोड़ दे, उससे पहले ही उनको इलाज मिलना शुरू हो जाए, इसीलिए एम्बुलेंस में ही कई बार सुविधाएं आजकल होती है। सो सेंट जॉर्ज 4 एम्बुलेंसेज इंक्लूडिंग 1 फॉर कार्डियक केयर हैव कवर्ड 8,000 किलोमीटर्स इन डॉक्टर मधुकर गायकवाड सर्विस इन द लास्ट 3 इयर्स। तो यहां पे डॉक्टर मधुकर गायकवाड हैं जो CMO हैं, चीफ मेडिकल ऑफिसर ऑफ सेंट जॉर्ज हॉस्पिटल। इन्होंने इन एम्बुलेंसेज का इस्तेमाल किया ताकि ये एम्बुलेंसेज उन्हें घर छोड़े और उनको मीटिंग्स में ले जाए। मेडिकल सुपरिटेंडेंट ऑफ द स्टेट रन सेंट जॉर्ज हॉस्पिटल, so this is the news, I can just show it to you in Mumbai Mirror, आपको जरूर ये पढ़नी चाहिए। तो ये क्या करते हैं, ये हॉस्पिटल का एम्बुलेंस लेकर घर पे जाते हैं
घर घर पे अपने आप को ड्रॉप कराते हैं. एंड ये पता चला है ड्राइवर्स जो लॉग मेंटेन करते हैं ना कि गाड़ी कहाँ गई, कब गई, क्यों गई, तो उससे ये जो इन्फॉर्मेशन है वो पता चली है. पिछले 3 साल में मधुकर गायकवाड़ जब से मेडिकल चीफ मेडिकल सुपरिटेंडेंट के पोस्ट पे हैं, ही हैज यूज्ड ऑल द 4 ऑफ द हॉस्पिटल एम्बुलेंसेस इंक्लूडिंग वन जो मैंने आपको बताया कि जिसमें कार्डियक केयर के पूरा का पूरा इक्विपमेंट है. तो ये जो एम्बुलेंस है ये सिर्फ इमरजेंसीज के दौरान यूज होती है, लेकिन भाई सुपरिटेंडेंट है, उनको घर जाना है तो दैट इज ऑल्सो एन इमरजेंसी, राइट? तो उन्होंने इसका इस्तेमाल जरूर किया है. अकॉर्डिंग टू द रिकॉर्ड्स अवेलेबल विद मुंबई मिरर, डॉक्टर मधुकर गायकवाड़ हैज यूज द एम्बुलेंसेज ओवर 240 टाइम्स फॉर पर्सनल वर्क. साल में 365 दिन होते हैं, उनमें से छुट्टियां भी होती हैं, और उनमें से 240 बार इन्होंने इस्तेमाल किया है पर्सनल काम के लिए, और 90 बार इन्होंने मीटिंग्स में जाने के लिए एम्बुलेंस का इस्तेमाल किया है. सोचिए, लास्ट ईयर अलोन ही रोड द कार्डियक केयर एम्बुलेंस स्टैगरिंग 25 टाइम्स. तो इनमें से 25 बार उन्होंने हिम्मत की टू यूज द कार्डियक केयर एम्बुलेंस, और ये सिर्फ घर पे अपने आप को ड्रॉप करने के लिए पूरा का पूरा एम्बुलेंस किया है. Dr. Madhukar Gaikwad has a rather amusing explanation to why he gets the ambulances to drop him home and ferry him to official engagements. So, unka kya safai hai is par? He says ki yaar mujhe to zaruri hai na ambulance ka istemal karna, main agar istemal kar raha hu to ye koi beja istemal nahi hai, ye bilkul meri zarurat ka hissa hai. Let me just tell you why. He believes that it's the best way to get through the city's traffic. I get summoned for meetings at short notices. If I am in an ambulance, it's easier to negotiate with the traffic and other motorists give way to me and the ambulance. I have not been allotted a vehicle by the government, he said, adding that he has never used the ambulances for any personal work. So, ghar pe drop karna is not personal work. Obviously, patients who may need the ambulances aren't Dr. Gaikwad's priority. The hospital's logbooks are full of entries like Adhikshak Sahibanna Ghari Sodnat Ala. Meaning, superintendent was dropped home. Adhikshak Shaibanna Kortat Ghyaun Gelo Aani Aalo. So, Adhikshak is superintendent was dropped to the court and he was, the ambulance came back. Then it went to pick him up too. So, these are the logs, and the two of these ambulances were donated to the hospital by NGOs so that poor patients could avail the service free of cost. Dr. Gaikwad began using the ambulances as some kind of a drop facility as soon as he took over as the medical superintendent in March 2017. According to the records, the first time he used the ambulance was on March 5th in 2017 when he left for JJ Hospital for a meeting at 6:40 p.m. The ambulance returned to St. George at 10:20 p.m. सो 6:40 से लेकर रात को 10:20 तक ये एम्बुलेंस उनकी सेवा में लगा रहा, पेशेंट्स की सेवा में नहीं. सो दिस इज हाउ, सो इफ यू हैपन टू टेक द रिस्पॉन्सेज ऑफ पीपल टू दिस क्रेजी बिहेवियर, डायरेक्टर ऑफ मेडिकल एजुकेशन एंड रिसर्च हेड डॉक्टर टीपी लहाने ऑन वेडनेसडे सेड एम्बुलेंसेज आर मेंट टू कैरी ओनली पेशेंट एंड डॉक्टर गायकवाड़ हैज नो बिजनेस यूजिंग देम टू बी ड्रॉप्ड होम एंड ड्रिवन टू द मीटिंग्स. सो ये उन्होंने गुस्सा जताया है अपना. उसके अलावा ऑल मेडिकल सुपरिटेंडेंट्स वर्किंग इन द स्टेट रन हॉस्पिटल्स गेट ट्रैवल अलाउंस फॉर अटेंडिंग मीटिंग्स. तो उन्हें ट्रैवल अलाउंस भी मिलता है, और डॉक्टर गायकवाड़ ने डेफिनेटली ट्रैवल अलाउंस लिया होगा, लेकिन उसके साथ साथ स्टेट एम्बुलेंसेस का भी पूरा पूरा इस्तेमाल किया. वंडरफुल. सो दिस इज व्हाट बॉइल्स माय ब्लड, इजंट इट? हम जब कहते हैं कि हमारे पास सुविधाएं नहीं है, तो ये सुविधाएं इस तरीके से गलत तौर पर इस्तेमाल होती हैं. We will now have to check if Dr. Gaikwad used the ambulances to travel around the city and then claim the allowance as well. So, ye ab is par jaanch hogi. Social worker Sanjay Gura, who procured the data on Dr. Gaikwad's use of ambulances, said, "It is criminal that the city starved of emergency transport. A medical superintendent is getting dropped home in an ambulance." So, this is the news item that I would like to end the news bulletin with. And please comment on what you feel on such kind of situations, such kind of conditions of our
हॉस्पिटल्स ऑफ आर मेडिकल फैसिलिटीज. आप लोगों को क्या लगता है हमें प्लीज लिख के भेजिए. यू कैन पुट इट इन द कमेंट्स. मीन वाइल श्री पवन, यू हैव लाइक माई इनोवेटिव न्यूज रीडिंग टूडे. थैंक यू सो मच फॉर दैट. संतोष मिश्रा, यू आर फ्रॉम गोवा, न्यू इन माई क्लास, वंडरफुल. Please welcome in my class and I would really like you to see you again tomorrow at 4:30. All of you, see you all. Till then, you be happy, be healthy, keep smiling and don't forget commenting and clicking on those likes. With Goki, be the force. Bye-bye. Stay happy, keep smiling.